Hello students, today we will start a poem, The Frog and the Nightingale. This is very interesting poem. In this poem, once upon a time, a frog lived in Bengal bog. Bog means a marshy land. एक बार की बात है, एक फ्रॉग जो है वो एक मार्शी लैंड में रहता था. ही सेंग हार्शली ऑल डे एंड नाइट, और वो अपनी रफ साउंड में दिन और रात गाता रहता था. एंड रिफ्यूज टू स्टॉप, और चुप होने का नाम ही नहीं लेता था. वन नाइट अ नाइटिंगेल अराइव्ड इन द बॉग. एक रात नाइटिंगेल जो है वो उस जगह पर आती है. हर ब्यूटिफुल सॉन्ग कास्ट such a spell on all the animals of the bog that the frog grew jealous of her. उसकी ब्यूटीफुल साउंड जो है वो पूरे जंगल के जानवरों पर अपना इम्प्रेशन जमा देती है, और फ्रॉग जो है इस बात से जेलस फील करने लगता है. द नेक्स्ट डे ही इंट्रोड्यूस्ड हिमसेल्फ टू द नाइटिंगेल एज अ म्यूजिशियन एंड ऑफर्ड टू ट्रेन हर. अगले दिन वो अपने आप को उस नाइटिंगेल से इंट्रोड्यूस करवाता है एज अ म्यूजिशियन, कि मैं एक म्यूजिशियन हूँ, और वो कहता है कि मैं तुम्हें जो है ट्रेन करूँगा. द इनोसेंट नाइटिंगेल, और इससे अनजान वो जो नाइटिंगेल थी, बिलीव्ड हिम, उस पर विश्वास कर लेती है. दस हर ट्रेनिंग बिगिन, और इस तरह से उसकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है. दो नेक्स्ट मॉर्निंग इट वॉज रेनिंग, ही बिगिन हर वोकल ट्रेनिंग. बट आई कांट सिंग इन दिस वेदर, कम माई डियर, we will sing together. Just put on your scarf and sash. Ko-oo, aha, ko-ash, ko-ash. So the frog and the nightingale journeyed up and down the scale for 6 hours till she was shivering. Her voice was harsh and quivering. Though the weather was unsuitable for the nightingale to sing, the frog began her vocal training. मौसम बहुत सुटेबल नहीं था, फिर भी वो अपनी लोकल ट्रेनिंग को फ्रॉग शुरू कर देता है. व्हेन द नाइटिंगेल प्लीडेड विद द फ्रॉग दैट शी कुड नॉट सिंग इन द रेन, और जब नाइटिंगेल जो है वो उसको कहती है, रिक्वेस्ट करती है उससे कि वो इस मौसम में नहीं गा पा रही है, द कनिंग फ्रॉग टोल्ड हर टू पुट ऑन हर स्कार्फ एंड सैश. वो उससे कहता है कि अपना ये जो स्कार्फ है और जो कमरबंद है इसको रख दो, एंड सिंग अलॉन्ग विद हिम, और उसके साथ गाओ. एंड सो द फ्रॉग एंड द नाइटिंगेल प्रैक्टिस सिंगिंग फॉर 6 hours स्ट्रेट इन द रेनी वेदर. इसीलिए वो जो फ्रॉग और नाइटिंगेल है वो प्रैक्टिस करते हैं सिंगिंग की. 6 hours तक वो कंटिन्यू रहते हैं रेनी वेदर में, अनटिल द नाइटिंगेल स्टार्टेड शिवरिंग विद कोल्ड, जबकि उसकी जो आवाज़ थी वो कपकपा रही थी ठंड के कारण. एंड हर वॉइस टर्न हार्श, और उसकी आवाज़ जो थी वो थोड़ी रफ भी हो गई थी. नेक्स्ट. Though subdued and sleepy deprived, in the night her thought revived. The sumac tree was moved with a breathless titled crowd. Owl of Sandwich, Duck of Kent, Mallard and Milady Trent, Martin Cardinal, Mephisto, and the court of Monte Cristo. Ladies with tears glittering in the interval sat twittering. The fog observed them glitter with a joy both sweet and bitter. द नाइटिंगेल वॉज स्लीप डिप्राइव्ड एंड क्वाइट टायर्ड. नाइटिंगेल जो थी वो स्लीपी हो गई थी एंड क्वाइट टायर्ड, बहुत थक गई थी क्योंकि वो सही से नींद नहीं ले पा रही थी. इन द नाइट शी रिगेन कंपोजर, लेकिन फिर भी रात में वो अपने आप को एनर्जेटिक फील करती है. हर थॉट रिवाइव्ड, और उसका जो गला है वो थोड़ा एनर्जेटिक हो जाता है. शी कुड सिंग इन फ्रंट ऑफ द बॉग, और वो बॉग के सामने गा पा रही थी. एंड सैंग टू नोटेबल पर्सनैलिटीज़, और ये जो नोटेबल पर्सनैलिटीज़ के नाम दिए हुए हैं वो इनके सामने भी गा पा रही थी. हु हैड कम फ्रॉम नियर एंड फार, जो कि उसको बहुत दूर से देखने के लिए आए थे. जस्ट लाइक आउल ऑफ सैंडविच, ड्यूक ऑफ कैंट, मेलार्ड एंड माई लेडी ट्रेंट, मार्टिन कार्डिनल मेफिस्टो, द कोर्ट ऑफ मॉन्टे क्रिस्टो, लेडीज़ विद टीआर्स. टीआर्स बोला क्राउन को, चमकता हुआ क्राउन लगा हुआ था उनको. और इन द इंटरवल सेट ट्विटरिंग, और इंटरवल होने पर वे आपस में बातें करते हुए दिखाई दे रहे थे. द फ्रॉग ऑब्जर्व डैम ग्लिटर, और फ्रॉग जो था उसने ऑब्जर्व किया कि उनके फेस पर जो उनका वो सॉन्ग था वो बहुत ही जॉय के साथ उनके फेस पर दिखाई दे रहा था. एवरी डे द फ्रॉग
who would sold her songs for silver tried to scold her, "You must practice even longer till your voice like mine grows stronger."